यहाँ पे अगर बच्चों को फीवर या फिर कफ हो जाए ना तो इस तरह की बॉटल्स है, टाइलेनॉल या फिर एडविल की इस तरह की गोलियां है जो कुछ बच्चे तो बहुत इजीली खाते हैं। जैसे यश तो बहुत अच्छे से खाता था, अर्नव बिल्कुल इसे खाने से मना करता है। ये जो है मैं इसमें ये जो है कभी कभी मैं दूध में डाल के देती हूँ, लेकिन इससे वो बहुत जल्दी पहचान जाता है अगर मैं किसी भी चीज़ में डालूँ। तो मैं इसलिए बता रही हूँ कि ये रेमेडीज़ होती है वो मैंने बहुत कम ट्राई की है। यहाँ पे डर रहता है, यहाँ पे डर है क्योंकि इसके अलावा यहाँ के डॉक्टर कोई दवाई और देते नहीं है। तो एक एक हफ्ता तो बच्चे ऐसे ही रहते हैं। इस बार है ना ये रेमेडी ट्राई करके देखना चाहती हूँ। इसे मैंने देखा था कहीं पे। सो क्योंकि अगर सर्दी अभी है अर्नव को, और सर्दी जैसे ही आती है खांसी आने की देर नहीं है, खांसी भी उसके पीछे पीछे आ ही जाती है। और ये है रेमेडी खांसी के लिए। तो चलिए देखते हैं आज ये वर्क होती है कि नहीं। इस तरह का मैंने लेमन लिया है, इसे कट करके लिया है अच्छे से, और इसे इस तरह से हम कर लेंगे फोर्क से या नाइफ से टैप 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 कर लेना है। आई विश कि ये काम हो। मैंने यश के टाइम बहुत रेमेडीज ट्राई की थी। अर्नव पे आपको शायद अर्नव की आवाज़ आएगी रोने की, वो थोड़ा सा क्रैंकी हो रहा है किसी चीज़ को लेके। तो इस तरह से टैप कर लेने बाद मैंने लेमन के ऊपर डाल देना है ये रॉक सॉल्ट। कम डाले, ज़्यादा ना। इस तरह से डाल लिया है और इसे हम रख देंगे गैस के ऊपर। दिखाती हूँ मैं आपको कैसे। तो इसे मैंने रख दिया है। इस तरह की एक छलनी है, कोई भी आप चीज़ लो जिसके ऊपर आराम से ये बैठ सकता है लेमन। इसे रख देंगे एंड इसे रिप्लेस कर देंगे। चाय बाजू में आप देख, तो ये काफ़ी ऊंचा है, आपको दिख नहीं रहा होगा लेकिन ऊंचा काफ़ी है। तो मैंने चेंज कर दिया है। मेरे पास ये और एक इंस्टेंट पॉट वाली जाली है, इसके ऊपर रख दिया है लेमन को। इसे हम थोड़ा सा कर लेंगे गरम। साथ ही में जो आप आवाज़ देख रहे हो वो है एयर फ्रायर की। तो बच्चे घर पे है सो आज मैंने बनाया है। जब भी बच्चे घर पे है सो ऐसी चीज़ें बनती रहती है, फ्राइज। और ये गरम है, अभी अभी बंद हुआ है, आपने आवाज़ सुनी होगी। तो ये है बरीतो जो मैंने कॉस्को से लाया है। जब मैंने लाया था और फर्स्ट टाइम ट्राई किया मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगा। आई थिंक मैंने व्लॉग बनाया है कि नहीं उस दिन मुझे याद नहीं, लेकिन मैंने कहा था कि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। सेकेंड डे या थर्ड डे मैंने यश को बना के दिया, उसे इतना ज़्यादा अच्छा लगा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है इस तरह बोल के। जब मैंने ट्राई किया उस दिन तो मुझे भी अच्छा लगा। तो आज हमने फिर से बनाया है। इसके अंदर चीज़ है बहुत सारा और चिकन है। मैंने रख दिया इसे ऊपर, इसलिए ये ऐसे चिपक गया है। यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ का लेमन जो है वो गिरने लगा है, तो अब मैं इसे हटाऊंगी। थोड़ा सा ठंडा होने देंगे इसे। एंड इसमें जो लेमन है ये निकाल के, इसमें से जो है लेमन जूस निकाल के हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हनी एंड फिर देंगे बच्चे को। ये सुबह देना अच्छा है कहते हैं, लेकिन सुबह सुबह ये अर्नव को लगती है मिल्क, दूध लगता है उसे, तो वो बिल्कुल नहीं पिएगा। मैंने इसकी वीडियो तो बना ली है, अब मैं इसे ट्राई करूँगी। एंड ये वीडियो तब भी मैं डालूँगी सोशल मीडिया पे अगर ये वर्क होगी, फिर ही डालूँगी इसे। तो मैं इसे ट्राई कर दूँगी 2 से 3 बारी। पहले तो एक बार ट्राई कर लेती हूँ आज। एंड आज अगर ये बहुत जल्द अगर ये वर्क करती है ऐसे मुझे पता चला तब भी ये वीडियो आएगी, नहीं तो मैं नहीं डालूंगी। वैसे इतने जल्दी पता नहीं चलता, अब हमेशा है ना। अभी जैसे बीमार गिरा है, नेक्स्ट टाइम बीमार गिरेगा तो मैं ट्राई।
वैसे कहते हैं सिकनेस में ना ज़्यादा मीठा नहीं खाना चाहिए, लेकिन मुझे 2 दिन से हो रही है क्रेविंग कुछ तो मीठा खाने की। और इनके पास जो चॉकलेट क्रोसेंट है और हनी डी डोनट है वो बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। सो चलते मैं जाने वाली हूँ अंदर। मैं ड्राइव थ्रू नहीं ऑर्डर करूँगी क्योंकि इनका जो कॉम्बो है उसमें मुझे कुछ चेंजेस करने हैं। 6 पीसेस लेने होते हैं। सो उनमें से जो एप्पल कुछ है, फिर एप्पल फ्रीटर और समथिंग, वो हमें अच्छा नहीं लगता मुझे यश को। वैसे हम दोनों ही खाने वाले बंदे हैं घर में मीठा। और मेरा मास्क मैंने वॉश किया है, बहुत ज़्यादा ये हो गया है। चलते हैं अंदर, चलिए। ओ अंदर मीन्स एक्चुअली मैं आपको बताना भूल गई हूँ, मैं आई हूँ नज़दीकी स्टोर में हमारी फेवरेट टीम हॉर्टन। कहीं अगर कुछ भी खाने का मन मीठा करता है तो सबसे पहले हम यहीं पे आ जाते हैं। और अभी स्पेशली क्रिसमस टाइम चल रहा है तो यहाँ इनके पास है ना बहुत सी अलग अलग सी चीज़ें आती है क्रिसमस के टाइम स्पेशली। तो स्पेशली उसके लिए भी मैं अंदर जा रही हूँ क्योंकि चेक करके सामने से चीज़ें दिखती है फिर। तो चले। अभी शाम का टाइम है और आई डोंट थिंक इनके पास कुछ भी अलग सी चीज़ें, कुछ नया नहीं दिख रहा। सभी कुछ वही है जो हर रोज़ हर टाइम दिखता है। तो मुझे इन्हीं में से कुछ पिक करना होगा। तो इनका जो 6 पीस कॉम्बो कुछ रहता है बॉक्स मैंने देखा है, वो मैं लेने वाली हूँ। वन हनी डीप, वन पीस। Let me show you the picture. How are you? You stuck? ऐसे कोई सोता है, ऐसे अर्नव सोता है। So I'll show you मैंने क्या लाया है। वैसे मैं गई थी स्पेशली क्रिसमस टाइम पे, उनके पास क्रीम चीज़ पफ ऐसे कुछ होता है, तो उससे मैं लाने गई थी। स्ट्रॉबेरी उसमें होती है, वो तो मुझे मिली नहीं, फिर मुझे ये पिक करना पड़ा। वैसे हम हमेशा करते हैं। और इसमें से 2-3 चीज़ें हमारी फेवरेट है, डबल चॉकलेट, ये चॉकलेट चिप क्रूसॉन एंड वेनिला डिप जो स्प्रिंकल वाला है। ये तो बच्चे हमेशा ही खाना पसंद करते हैं। ये बॉस्टन मुझे अच्छा नहीं लगता वैसे, फिर भी मैंने लाया ट्राई करने के लिए। और 2 हनी डीप है। तो एप्पल फिल्टर जो होता है इनके पास, वो इतना ज़्यादा औच अच्छा नहीं होता, तो वो मैंने बस स्किप किया है। इनके साथ बहुत अच्छी लगती है डार्क डिकैफ कॉफ़ी, तो मैं इसे सेव करूँगी और कॉफ़ी को भी रख दूँगी क्योंकि अभी अर्नव सो रहा है। थोड़ी देर बाद हमारी पार्टी होगी, तो थोड़ी देर के बाद मिलते हैं। टू माय गुडनेस। अब शाम का हमारा स्नैक टाइम बहुत लेट हो चुका है और बच्चों को ज़्यादा भूख नहीं है, तो मैं सिंपली पास्ता बनाऊंगी। मैं फास्ट फॉरवर्ड में आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ। वैसे मैंने अपनी रेसिपी कुकिंग चैनल पे डाल दी है, अगर आपको देखनी हो तो। और क्योंकि ये बच्चों के लिए है तो बहुत ही सिंपल बनाती हूँ मैं पास्ता, जिसमें बहुत थोड़ी-सी ही सब्जियाँ डालती हूँ। और ब्रोकोली तो होती ही है और अनियन से पास्ता बहुत अच्छे लगते हैं। तो ब्रोकोली, अनियन एंड ग्रीन पेपर अवेलेबल है मेरे पास, तो इन्हें मैं अच्छे से छोटे-छोटे चंक्स पीसेस में कट कर लूँगी।
और जो ब्रोकली है इसे आप अलग से बॉईल एंड सौते करके रख सकते हो। तो मैं इसे माइक्रोवेव में थोड़ा सा 2 मिनट कर लेती हूँ हमेशा, थोड़ा सा पानी डाल के। और फिर ये ज़ीरा बहुत ऑप्शनल है। ज़ीरा वैसे पास्ता में जाता नहीं है, लेकिन मैं भूल गई थी कि मैं सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ, पास्ता बना रही हूँ। क्योंकि ये हमेशा सब्ज़ी में जाता है, इसलिए मैंने थोड़ा सा डाल दिया था। तो फिर ज़ीरा डाल के मैंने ब्रोकली डाल दी है। और ब्रोकली थोड़ी सी ये वाली फ्रोज़न थी, क्योंकि जो अलग से मैंने कट की थी वो भी डाली है और फ्रोज़न वाली भी निकाली, तो मैंने उसे डाल दिया है माइक्रो में। और फिर इसे इसमें थोड़े से ग्रीन पीस भी डाले हैं मैंने। जो भी सब्जियां आपके पास अवेलेबल है, जो बच्चे खाते नहीं है अलग से, लाइक सब्जी और रोटी के साथ, तो इस तरह से पास्ता में वो थोड़ा थोड़ा बहुत तो खा ही लेते हैं। तो मैंने सब्जियों को सौते कर लिया है। और जो ये आप देख रहे हो, ये टमाटर नहीं है, ये पास्ता सॉस है, जो कि फ्रिज में ज़्यादा देर तक नहीं रहता। जब मैंने बड़े बड़े कंटेनर लाए हैं तो मैं इसे कभी कभी फ्रोज़न भी करके रखती हूँ, तो क्यूब बना के आइस ट्रे में। तो इसे मैंने डाल दिया है अलग से। और ये है चिकन है जो अलग से मैंने कुक करके लिया था, फ्रोज़न चिकन ब्रेस्ट है जो माइक्रो करके। फिर सौते कर लेंगे एक ही के साथ। और आपको जो भी मसाले आपके पास है अवेलेबल आप डाल सकते हो, या फिर पास्ता मसाला आता है अलग से, उसे डाल दे। मैंने इसमें बस थोड़ा सा गार्लिक पाउडर एंड ब्लैक पेपर डाला है। और पास्ता इसमें मिक्स डाल के मिक्स कर लेंगे, पास्ता हमारा रेडी हो जाएगा। जो पास्ता सॉस की क्यूब्स थे वो अच्छे से मेल्ट हो गए हैं इसमें, तो अब मैं इसमें व्हिप क्रीम के क्यूब डाल रही हूँ। और फिर से ये जब तक मेल्ट नहीं हो जाए इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और जैसे ही ड्राई हो जाते हैं हमारा पास्ता बनके रेडी हो जाएगा। आप इसे माइक्रोवेव में भी करके ले सकते हो मेल्ट करके, लेकिन मेल्ट भी हो जाते हैं। Bruh. Mommy, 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 day. तो ये है सेकंड डे संडे। और आज देखिए धुआंधार स्नो गिर रहा है। धुआंधार इसलिए क्योंकि बाहर धुएं की तरह ऐसे लग रहा है स्मोक छाया हुआ है। और स्नो यहाँ से कितनी अच्छी लग रही है, मतलब घर में बैठे बैठे। तो हमारा ब्रेकफास्ट आज बहुत ही सिंपल है, एग एंड ब्रेड। तो ब्रेकफास्ट होते ही मैंने आज सुबह सुबह वही रेमेडी जो कल मैंने ट्राई की थी उसे फिर से बनाया है। और एक्चुअली कल मैंने फ़र्क देखा अर्नव में इसका। ये बहुत ही अच्छा काम किया। पता नहीं इसके साथ मैंने और एक दो चीज़ें की है। हनी में थोड़ा सा ब्लैक पेपर, थोड़ा सा लौंग डाल के रखा था, पाउडर नहीं, अक्खी लौंग दो चार। और क्या डाला था मैंने, लेमन, ये ऑरेंज जूस, उसको मैंने थोड़ा सा गर्म करके वो भी दिया। तो उससे भी आई थिंक और इससे भी बहुत फ़र्क पड़ा है। वैसे उसकी खांसी जल्दी से जाती नहीं है, अगर आई ना 1-2 हफ्ता रहती ही रहती है, 1 हफ्ता एटलीस्ट। लेकिन इस बारी एक दिन में ही मुझे 1-1.5 दिन में फ़र्क दिख रहा है। तो बहुत अच्छी है, मैं इसे ही ट्राई करूँगी। क्योंकि जो हम कफ सिरप लाते हैं ना, वो पूरी बॉटल फिनिश भी हो जाए तब भी बच्चों का कफ ठीक नहीं होता। तो इससे अच्छा है कि ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ये हम ट्राई करें। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें, अगर आपको लगे तो ट्राई करें और देखिए क्या फ़र्क होता है कि नहीं। तो चलिए इस व्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। इसी के साथ स्टार्ट करके इसी के साथ एंड करते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और ये था थोड़ा सा पुराना व्लॉग जो मैं अभी एडिट कर रही हूँ। सो अभी बहुत ही जल्द नए नए जो वीडियोस मैंने बना के रखे हैं वो भी मैं अपलोड कर दूँगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।